क्या आपने सोचा है जापान की ट्रेनें अपने आप ही टकराने पर जुड़ जाती हैं? इसके लिए किसी वर्कर की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन भारत में ट्रेन जोड़ते समय अक्सर लोग उसके बीच में फंसकर हादसे का शिकार हो जाते हैं। आखिर सोचने वाली बात यह है कि ये डब्बे रास्ते में क्यों नहीं खुलते और भारत अभी भी पुराने तरीके से डब्बों को क्यों जोड़ता है। चलिए जानते हैं। दरअसल भारत में ट्रेन को जोड़ना खतरनाक इसलिए होता है क्योंकि कई बार वर्कर साइड में लगे दो बम्परों के बीच में आ जाते हैं और ट्रेन चलते समय इन कपलिंग पर करीब 32,000 मीट्रिक टन का दबाव पड़ता है। खुलने का चांस ज्यादा होता है। अभी भारत के पास एडवांस बुलेट ट्रेन भी नहीं है, जबकि विकसित देशों में ऑटोमेटिक कपलिंग का इस्तेमाल होता है जो आम कपलिंग से कई गुना मजबूत होती है क्योंकि यह दो डिब्बों के बीच इलेक्ट्रिक और डिजिटल कनेक्शन भी बनाती